फ्रेंड्स आज मैं आपको असूस एल सी डी के अंदर डिस्प्ले प्रॉब्लम जो है उसको कैसे फिक्स करते हैं इसका तरीका बताऊंगा ये हमारे पास एक असूस की एल सी डी है जिसका डिस्प्ले नहीं आ रहा और इसकी जो लाइट है वो भी ब्लिंक आ रही है अब हम इस एल को खोलेंगे और इस प्रॉब्लम को अरेडिकेट करेंगे ये देखें ये हमने अभी इसका स्टैंड उतारा है अब इसका कवर उतार लिया है बैकलाइट के जो कनेक्ट इसका ये का कार्ड है और मेन कार्ड है ये देखें ये आपके सामने है अब हम इसका जो मेन कार्ड है उसको हम खोलेंगे की मदद से हमने इसका कार्ड बोलिए है और अब हम इसको टेस्ट कर रहे हैं हम इसका टेस्ट कर रहे हैं अब हमने देखा इसका जो मेन कैपेसिटर है वो फाल्टी है उसको हम रिमूव करके उसके अंदर नया कैपेसिटर जो है वो हमने लगा दिया है ये सोल्डरिंग आयरन की मदद से हम इसको लगा रहे हैं वीडियो को देखने के साथ साथ आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नई अपडेट मिल सके ये हमने कैपेसिटर लगा दिया है और अब हम इसका जो पेन कार्ड है उसको हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से बंद कर रहे हैं ये अब हम इसका कवर जो है वो बंद कर रहे हैं ये बैक लाइट के कनेक्टर लगा रहे हैं ये अब हम इसकी जो एल है इसके अंदर फिक्स कर रहे हैं ये हमने एल फिक्स कर ली है अब हम इसको पावर दे के देखेंगे ये देखें इसमें डिस्प्ले आ गया है इसका मतलब है हमारी जो एल है वो ओके okay कंडीशन में है If you like my video, like it and subscribe my channel. Thank you.